हेलो दोस्तों, अगर आपके पास सैमसंग का टीवी है और इस टीवी में आपको आवाज़ की कोई भी दिक्कत आ रही है तो आप इस पूरे वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। अगर आपको आवाज़ में कोई भी दिक्कत है तो आपको इस वीडियो को देखने के बाद आपका जो प्रॉब्लम है वो बहुत हद तक सोल्व हो जाने वाला है। सबसे पहले आपको क्या करना है, अगर आपके टीवी में आवाज़ नहीं आ रही है तो आपको यहाँ पे देखिए लेफ्ट साइड में एक सेटिंग का ऑप्शन मिलता है, वहाँ पे आपको चले जाना है। तो चलिए हम यहाँ पे सेटिंग वाले ऑप्शन पे चले जाते हैं और जाने के बाद आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद आपके सामने नए नए ऑप्शन आने वाले हैं, यहाँ पे देखिए। और आपके सामने देखिए दूसरा नंबर पे एक साउंड का ऑप्शन आता है, उस पर आपको क्लिक कर देना है। जब आप क्लिक करते हैं तो सबसे पहले आपको क्या करना है, जो आउटपुट है वो चेक कर लेना है कि टीवी स्पीकर में ही होना चाहिए। अगर किसी और में होगा तो आपका वो साउंड जो है वो यहाँ पे नहीं आएगा टीवी से। तो एक बार हम चेक कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए टीवी स्पीकर ही है। यहाँ पे अगर ब्लूटूथ से कनेक्टेड होगा तो आपका जो टीवी का आवाज़ है वो ब्लूटूथ डिवाइस में चला जाएगा, आपके टीवी में नहीं आएगा। तो एक बार ये कंफर्म कर लें। उसके बाद आपको चले जाना है, यहाँ पे क्लोज कर देते हैं क्योंकि हमारा ऑलरेडी टीवी स्पीकर में ही है। अब हमें क्या करना है, अगर इसके बाद नीचे आ जाना है और साउंड मोड को कोई ज़रूरत नहीं है, ये कोई भी मोड में होगा तो भी आपका आवाज़ जो है आएगा। हमें चले जाना है नीचे वाला जो ऑप्शन है एक्सपर्ट सेटिंग, ठीक है, उस पर आपको क्लिक कर देना है। जब एक्सपर्ट सेटिंग पे हम क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पे देखिए सबसे नीचे आ जाना है, ठीक है। और यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, रीसेट साउंड का एक ऑप्शन दिख रहा है ना, उसको आपको दबा देना है, ठीक है, रीसेट कर देना है। इससे होगा क्या कि आपके टीवी में साउंड का जो भी डिफ़ॉल्ट सेटिंग होता है, अगर कुछ इधर उधर हो गया होगा तो वो वापस से रीसेट होके जो सैमसंग कंपनी देती है ओरिजिनल डिफ़ॉल्ट सेटिंग वो हो जाएगा। तो हम चलिए यहाँ पे एक बार रीसेट कर देते हैं आपके सामने। जब हम रीसेट पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए पूछता है रीसेट साउंड सेटिंग, आपको करना है यस। अब जब हम यस पे क्लिक करेंगे तो जो हमारा साउंड का जो सेटिंग है वो रीसेट हो गया है और टीवी का जो अब साउंड होगा अगर नहीं आता होगा तो आपके टीवी में भी आ जाएगा। दोस्तों इसी तरीके से आप अपने टीवी का जो साउंड का जो सेटिंग है आज आपको हम करना सिखा दिए हैं। अगर आपके टीवी में आवाज़ नहीं आ रही है, कोई सॉफ्टवेयर इशू है तो यहाँ से तो सोल्व हो जाएगा। अगर कोई हार्डवेयर इशू होगा तो वो आपको टीवी दुकान पर जाके ही दिखाना होगा। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।